हाय गाइस, मेरा नाम अंशु शौरी है। मेरी शॉप थी फर्नीचर मार्केट सेक्टर 54 चंडीगढ़ में A to Z फर्नीचर के नाम से। वो शॉप अब मेरी डिमोलिश कर दी गई है। सो अब हमने एक न्यू जगह शिफ्ट किया है न्यू चंडीगढ़ में, जिसकी लोकेशन डिस्क्रिप्शन में आपको मेंशन मिल जाएगी। सो आप हमारे पास विजिट कर सकते हैं। आपको सब कुछ सोफ़ा, बेड, एवरीथिंग आपको होलसेल रेट में मिलेगा एंड वो भी फ्री डिलीवरी के साथ। थैंक यू।